the coordinator, Sailesh Agrawal, coordinator, Vimala ji, as well as my friend Chen Singh. Indeed, it's a pleasure to join this company today. We have two presentations, one by Vimala ji as well as Chen Singh. And I got the lot first to introduce the Chen Singh. You know, I am from Kerala, and today you have you are going to listen to Vimala ji also. We are all from the same multiple 318 in Kerala. So it's indeed a coincidence, and I am really delighted to be in the company. I have seen about 68 participants, and it is indeed a great gathering. My dear friends, today, Chen Singh, a veteran lion leader, is going to present a topic. He has been working as the GST coordinator of District 321 B1. He was also a cabinet secretary of District 321 B1. He has innumerable experience in lionism. He is an FDA graduate, but he is also having another graduation, that is FDES, Faculty Development Excellence Series. And he has adored very respectful, very important officers in MD321 in IT charge, and also in other areas. I am really happy. This great lion leader, senior lion leader, veteran leader from Lucknow, is going to present the important topic on specialty clubs. As all of you know, this concept emerged few years back, but we are all having a lot of specialty clubs now, and it is one of the major activities of Lions Clubs International. There are so many ambassadors in this field of specialty clubs, and people having the same field of activity, in a single thought, same profession, coming together and supporting our great organization. It is indeed great. And this concept is going to be delivered by Chen Singh, who has worked in the past as the GST coordinator. And we had sitting together on Zoom meeting, and I have heard his presentation, and he's an expert in that field, I'm sure. And today you are all going to have a wonderful presentation by our veteran leader, Lion Chen Singh. So it is my pleasure and delight to present Lion Chen Singh from Lucknow to present the topic on specialty clubs. Over to you, sir. Thank you. Thank you, Lion Varghese. Thank you very much for presenting to me before Multiple District 3233. Shailesh ji, हमको शेयर कर दीजिए स्क्रीन. Shailesh ji, हेलो. हेलो भैया, इनको co-host बना देंगे. हाँ, बना दीजिए सर, बना दीजिए. हेलो भैया, इनको co-host, एजेंट सिंह सर को co-host बना देंगे. तिलोक भैया, एचएन सिंह सर को co-host बना दीजिए. हाँ, बन गए सर, होस्ट बन गए सर. आप थैंक यू. बन गया है ना? जी जी. एचएन सिंह सर, मेरे को भी co-host बना देंगे. कोई बीच में आएगा तो मैं म्यूट कर पाऊंगा उन्हें. मेरे को बनाना होगा सर, वो तो आप होस्ट बन गए सर. अब आप अभी तो मैं अपना प्रेजेंटेशन स्टार्ट करने जा रहा हूँ सर, उसमें. हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं. नमस्ते. Very good evening to my sisters and brothers of Multiple District 3233, which covers Chhattisgarh, Madhya Pradesh and Rajasthan. I am thankful to our Isami area leader, PID Naren Bhandari ji, and his team of FDI in Reach 3, who has given us this opportunity. My MD 3233 ke area leader, Tilok Chand Bararia ji, MCC Lion Jayaprakash Agrawal ji, my brother Lion Shailesh Agrawal, and my friend Maninder Singh Chandog, my LCIP Dhaka colleague, ko shukriya ada karta hu jinhone aaj mujhe ye platform pradan kiya hai ki main aap sabhi se baat kar sakun. I am very much thankful to my mentor and Varghese Vaidya, just who has introduced me, and he has shaped me like this time before you.
आज की तारीख में मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट 3233 में 5 डिस्ट्रिक्ट हैं के बारे में आप सभी लोग जानते हैं। टोटल मेंबर्स जो है 793 हैं, उस 793 क्लब्स हैं सॉरी, एंड 19,528 मेंबर्स हैं इस मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट में, जो 3233C 3233E1 E2 G1 G2 इस तरह से 5 डिस्ट्रिक्ट हैं। उनमें से हमारे कुछ डिस्ट्रिक्ट गवर्नर जुड़े भी हैं, मीता अग्रवाल जी जुड़ी हैं, रश्मि जी जुड़ी हैं, दिलीप धारीवाल जी जुड़े हुए हैं। मल्टीपल में टोटल मेंबर्स जो 19,528 हैं, इसमें से फीमेल मेंबर्स जो हैं 6,373 हैं। इसका मतलब ये हुआ कि 32.63% फीमेल मेंबर्स हैं, और हमारे दो दो फीमेल डिस्ट्रिक्ट गवर्नर्स हैं। मैं तो उम्मीद करता हूँ कि इस वर्ष जो है कि 50% के आसपास पहुँच जाना चाहिए। लेट अस होप फॉर द बेस्ट। हम अब आते हैं अपने सब्जेक्ट पे, स्पेशलिटी क्लब पे। इसमें आज का उद्देश्य हमारा क्या है ये हम समझ लें। स्पेशलिटी क्लब क्या है, क्यों है स्पेशलिटी क्लब, क्यों है, इससे क्या फायदे हमारे होने हैं, इस कार्यक्रम का लक्ष्य क्या है, ये हमें इस पर डिस्कस करना है। इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जो मैं आपको पहली बार बताने जा रहा हूँ या आप लोग नहीं जानते हैं, ये सबको पता है। हम लोग देख इसको रिफ्रेश कर रहे हैं, कुछ जानकारी आप लोग हमें देंगे, कुछ हम आप लोगों को जानकारी देंगे। और इस स्पेशलिटी क्लब में कैसे शामिल हुआ जा सकता है, ये चार एरिया हैं। इन चार एरिया में हम लोग जो हैं डिस्कस करते हैं आज को। स्पेशलिटी क्लब प्रोग्राम क्या है, इसके बारे में हर कोई जानता है। स्पेशलिटी क्लब प्रोग्राम जो है सामान्य अभिरुचि, सामान्य रुचि के सदस्य अगर एक साथ जुड़ करके कोई काम करते हैं तो वो काम अच्छा होता है, और कोई क्लब बना लेते हैं लायंस क्लब तो वो स्पेशलिटी क्लब हो जाता है। जैसे एक ही संस्कृति के लोग, एक ही कल्चर के लोग, फॉर एग्जांपल अगर एक कोई किसी रेस का है, किसी जाति का है, कहीं रह रहा है बाहर में विदेशों में, तो नेचुरल सी ये बात होती है कि हम उनके हम बहुत करीब आ जाते हैं। एक हमारी एक कॉमन टेंडेंसी है कि अगर हम हिंदी स्पीकिंग हैं तो अगर कोई हिंदी स्पीकिंग वाला हमसे मिलता है तो हम बहुत जल्दी उससे जुड़ जाते हैं। इसी तरह से अगर हम जो हैं आपके मध्य प्रदेश के हैं, उत्तर प्रदेश के हैं, वहाँ मिलते हैं तो जल्दी जुड़ जाते हैं। इंडिया के हैं, मिलते हैं जल्दी जुड़ जाते हैं। इस तरह के लोग जो विदेशों में रह रहे हैं वो उनको ऑर्गेनाइज करना और उनके साथ स्पेशलिटी क्लब बनाना, एक ही जीवन का अनुभव हो। मान लिया सभी लोग जो हैं आर्मी बेस उनका है, उनका बैकग्राउंड आर्मी का है, सभी डॉक्टर्स हैं, सभी वकील हैं, आर्मी से रिटायर्ड लोग हैं, वो लोग एक साथ हो सकते हैं। या कोई कारण हो, कोई भी कारण अगर है कि कोई कोई व्यक्ति कुछ काम करना चाहता है स्पेशल किसी पर्टिकुलर उसमें, तो वो जो है स्पेशलिटी क्लब में शामिल हो जाता है। या शौक हो, फॉर एग्जांपल आपके जो खेलने वाले लोग हैं, हॉकी खेलने वाले लोग हैं, क्रिकेट खेलने वाले लोग हैं, मॉर्निंग वॉकर्स हैं, साइकिलिंग करने वाले लोग हैं, इस तरह के लोग अगर हैं तो आपका जो है बहुत अच्छा काम हो सकता है, और इनका समुदायों से लाभ भी होता है। इसी तरह से अगर हम देखें अभी तक जो स्पेशलिटी क्लब हमारे बने हैं उसमें मैक्सिमम इस तरह के लोग जुड़ रहे हैं, सामान्य अभिरुचि के लोग हैं, एक ही संस्कृति के लोग हैं, और जो है जिनकी विविधता है उसकी अपनी अनुभूति उनकी होती है उससे, वो पुरुष हो या महिला हो, इनका जिसमें कई कारण हो सकते हैं, उनकी संस्कृतियाँ एक हो सकती हैं, रुचियाँ एक हो सकती हैं, व्यवसाय एक हो सकता है, ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, व्यवसाय भी एक हो सकता है। ये सारे लोग अगर जुड़ के काम करते हैं तो हमारा ये स्पेशलिटी क्लब फॉर्मेशन हो जाता है। मैं आपको एक यहाँ पे वीडियो दिखा रहा हूँ, इसमें ये वीडियो कोरियन लैंग्वेज में है लेकिन इसके नीचे टेक्स्ट दिया हुआ है, कोई ऐसा मुश्किल नहीं है, और वैसे भी वीडियो के लिए हमें कोई ज़रूरत नहीं है किसी भाषा की, तो हम आप लोगों से अनुरोध करेंगे
우리 호산나 클럽은 우리나라에서 유일하게 이렇게 발달장애인 교육을 하는 교직원으로 구성된 클럽입니다. 제 이름은 김희경이라고 합니다. 호산나 대학에서 박사를 공부를 했습니다. 그 중에서 봉사라는 것은 학생들 인성교육에서 가장 중요하다고 생각이 들고 때문에 이제 이런 봉사활동을 매년 실시하고 있습니다. 참 그 뭐랄까 그 열정적으로 봉사에 참여하고 우리 라이온은 참여가 봉사인데 그거에 정말 앞장서고 있습니다. 이렇게 학생들을 가르치면서 같이 함께 봉사활동을 하는 것이 가장 큰 의미가 있다고 생각합니다. 그걸 통해서 학생들에게 우리가 받는 것이 아니라 남한테 나눌 수 있다는 자신감 우리 학생들에게 심어주는 게 저희 학교의 어떤 교육 목표이기도 합니다. 학생들이 정말 시민으로서 그 역할을 할 수 있도록 저희들은 서포트를 하고 있습니다. 바리스타를 열심히 공부 배워서 좋은 정장의 후배들로 되기 위해서 후배들한테 가르쳐 보라는 의견을 받아서 우리가 서로 상생할 수 있는 좋은 기회라고 저는 생각을 하고 있습니다. 예, वीडियो में आप लोगों ने देखा कि साउथ कोरिया में होसन्ना शहर में एक लायंस क्लब है जो होसन्ना लायंस क्लब के नाम से जाना जाता है, जिन्होंने विशेष तौर से वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर के वहाँ के बच्चों को जो है ट्रेंड किया है, और वो विशेष बच्चे हैं, वो नॉर्मल बच्चे नहीं हैं, और जो स्पेशलिटी क्लब बना करके ये काम कर रहे हैं और बहुत खुश हैं वो। तो ये छोटा सा एग्जाम्पल है ये। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि हमारे समुदाय में जो स्पेशलिटी क्लब है एक पुल का काम करता है। हम लोगों को समझने की कोशिश करते हैं, लोग हमारे पास आते हैं, हम उनके पास जाते हैं, इस तरह से जो है ये हमारा कार्य जो है आगे बढ़ता है। स्पेशलिटी क्लब की ज़रूरत क्यों है, हम थोड़ा इस पर डिस्कस करें अगर स्पेशलिटी क्लब की ज़रूरत क्यों है, तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ क्या है आपके कि विस्थापन हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, कुछ लोग शिफ्ट कर रहे हैं एक जगह से दूसरे जगह। हम पूरे विश्व की बात कर रहे हैं और वो हमारे ही एरिया पे भी लागू होता है कि जॉब की वजह से, नौकरी की वजह से, किसी और कारण से हम एक शहर से दूसरे शहर को जाते हैं, व्यापार की वजह से। कुछ जगहों पे अभी हमारे हिंदुस्तान में तो ऐसा नहीं है, बट और जगहों पे क्या है कि गवर्नमेंट बदल गई और वहाँ पे अभी हमारे जैसे अफगानिस्तान में हुआ काफ़ी लोग विस्थापित हुए, और कंट्रीज में इस तरह की चीज़ें होती हैं। वहाँ पे उन लोगों को स्थापित करने के लिए, उनकी ज़रूरतों को समझने के लिए कुछ लोग ऐसे हैं जो समझ रहे हैं, कुछ कार्य करना चाहते हैं, उन लोगों को हम यूनाइट करके अगर वहाँ पे कोई स्पेशलिटी क्लब बनाते हैं तो हमारे लिए बहुत फ़ायदा है। डिजास्टर्स होते हैं, जैसे आपदी, इस तरह की जो चीज़ें आती हैं, भूकंप आ गया, कुछ दिन पहले हमारे यहाँ सुनामी आया था, आपदाएँ आती रहती हैं, दैवीय आपदाएँ हैं, आती हैं, कोई इसको रोक नहीं सकता है, उसमें हम जो है काम अच्छा कर सकते हैं। उसके बाद बात आती है फूड इनसिक्योरिटी की, खाद्य की सुरक्षा, वो बड़ा एक अहम कार्यक्रम है और जिसको समझ करके हमारे आपके क्या नाम है लायंस क्लब इंटरनेशनल ने हंगर का एक प्रोग्राम भी रखा है, तो वहाँ पे हम अच्छा कार्य करते हैं। इस जेंडर इक्वलिटी, हमारे जो अक्सर ये देखा गया है कि स्कूलों में बच्चे लड़के ज़्यादा पढ़ रहे हैं, लड़कियाँ कम हैं, उसको हमें उस बैलेंस को बराबर करना है। अभी मैंने बात की, इवन हमारे लायंस क्लब में मेंबरशिप की बात हमने की, अभी हमारे यहाँ फीमेल मेंबरशिप 32% है आपके पूरे मल्टीपल में, अगर हम इसको 50% कर दें तो इक्वलिटी हो जाती है। वहाँ पे हमारा ये स्पेशलिटी क्लब काम कर सकता है। डायबिटीज़ पे, डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जो हमारे हिंदुस्तान में बहुत बुरी तरह से फैल रही है, और कुछ लोगों कह भी रहे हैं, एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट भी आई है, बहुत सारी रिपोर्ट्स आई हैं कि आने वाले समय में डायबिटीज़ का कैपिटल हो जाएगा हिंदुस्तान,
तो उसको रोकने के लिए हम बहुत सारे संस्थाएं काम कर रही हैं, हम आप काम कर रहे हैं। अगर हमारे कुछ लोग जो इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं उनको एक साथ मिला दिया जाए और वो डायबिटीज पे काम करें, वो स्पेशलिटी क्लब डायबिटीज के नाम से हो जाएगा और काम अच्छा काम होगा। इसी तरह से कैंसर पे काफ़ी काम हो रहा है। कैंसर एक ऐसी बीमारी है, सब कोई जानता है कि लाइलाज तो नहीं है, लेकिन अगर उसको शुरू से केयर किया जाए तो उसका इलाज हो सकता है। तो हमारे लायंस क्लब इंटरनेशनल ने बच्चों के कैंसर पे काम शुरू किया है, उस पर हम काम कर सकते हैं, कर रहे हैं। बहुत से लोग जो इसमें रुझान रखते हैं वो लोग अगर मिल जाते हैं और ये काम करते हैं तो काफ़ी अच्छा काम होता है। इसी तरह से हमारा विजन का है, हमारा लायंस क्लब साइट फर्स्ट प्रोग्राम की वजह से ही जाना जाता है। हेलन किलर ने एक चैलेंज दिया था जिसको हमने स्वीकार किया और आज इतने वर्षों से पूरे विश्व में हम साइट फर्स्ट प्रोग्राम की वजह से हमारी पहचान बनी और हम अग्रणी हैं। बट हमें अभी और काम करना है, बहुत काम करना है, बहुत पीछे हैं हम लोग, अभी दुनिया में बहुत काम बाकी है। उसके बाद फिर आपका आता है पर्यावरण। ये एक ऐसी समस्या पर्यावरण की होती जा रही है जो हमको बहुत ही अच्छी तरह से इसको देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा और करना पड़ेगा। पेड़ लगाना, उसके अलावा बहुत सारे कार्य ऐसे हैं जो हम कर रहे हैं और हमारे मेंबर्स या हमारे समाज में लोग हैं जो करना चाहते हैं। अगर हम उनको यूनाइट कर लें, यूनाइट करके एक क्लब बना देते हैं जो पर्यावरण पर काम करे, तो उससे अच्छा क्या हो सकता है। जो वॉलंटियर्स हैं उनके अंदर सेवा का जुनून होता है और आज की तारीख में हमारी जो बेसिक चीज़ें हैं वो चेंज हो रही हैं, बदल रही हैं। पहले की तरह से नहीं हो रहा है, अब जो है आदमी व्यस्त ज़्यादा है, समय कम है, लेकिन फिर भी कुछ काम करना चाहता है। पहले हमारे पास समय काफ़ी होता था, व्यस्तता हमारी कम होती थी, तो उसमें हम अगर मजबूती के साथ हम उस काम को भी करें और अपने जो व्यवसाय है या जो अपना पैसा है उसमें भी हम करें तो और अच्छा हो सकता है। उस चीज़ का ख्याल रखना है। हर चीज़ की परिभाषा बदल रही है, अब साझा समानता जो है बराबर होती जा रही है। समान गुणों वाले समूह अगर एकत्र होते हैं, हमारे कम्युनिटी में अगर एक चाह वाले लोग हैं, एक पसंद वाले लोग हैं, वो एक साथ मिलकर कुछ काम करते हैं तो बहुत अच्छा होता है। पहले जो हमारे पुराने लायन हैं वो सभी जानते हैं कि हम लोग जो हैं अपने लायंस के मेंबर को इनवाइट करते थे और उनसे कहते थे आओ वह करें जो हम करते हैं, हम जो कर रहे हैं आइए आप भी करिए वो। अब समय बदल गया है मेरे दोस्तों। अब क्या है, अब तो हम इनवाइट करें और कहें कि आप क्या करना चाहते हैं, आइए वो करिए। यंगस्टर्स विल कम, वो आएंगे आपके साथ, जुड़ेंगे, कार्य करेंगे और काफी सफलता हमें मिलेगी। इस तरह से देखा जाए तो स्पेशलिटी क्लब जो है एक हमको बहुत ही फ्लेक्सिबल प्लेटफॉर्म देता है, बहुत ही फ्लेक्सिबल प्लेटफॉर्म देता है जिसमें हम रीजनल लेवल पे या वर्ल्ड लेवल पे एक पसंद के लोगों को मिलकर के काम कर सकते हैं। एक चीज और है, मान लिया एक क्लब है वो अपने विभिन्न शाखाओं को खोल ले, ब्रांच क्लब्स होते हैं, ब्रांच क्लब्स खोल ले और उसमें एक एक पसंद के लोगों को, मान लिया हमारे पास 10 लोग हैं, एंट्री चाहिए, ओ सैनिटाइजर, 10 लोग हैं जो विजन पे काम करना चाहते हैं, सैनिटाइजर चाहिए क्या, 10 लोग हैं जो प्लीज बीच में ना बोले, प्लीज सब अनम्यूट कर लें अपने माइक को, प्लीज एनवायरमेंट पे काम करना चाहते हैं, उन चीजों में हम अगर डिफरेंट ब्रांचेस खोले, एक क्लब एक ही है, हमारे पास एक ब्रांच इसका है, एक ब्रांच उसका है, दूसरा ब्रांच उसका है, और स्पेशली ये जो हमारा 3233 है इसका एरिया बहुत बड़ा है। हमें एक पूरा क्लब खोलने के लिए मेंबर शायद न मिले, 20 मेंबर चाहिए हमको, अगर हम पर 10 मेंबर हो जाते हैं, 5 मेंबर हो जाते हैं तो हम एक ब्रांच क्लब खोल सकते हैं और वो एक स्पेशल काम जिम्मे दे दिया जाए, वो काम करें। तो ये बड़ा अच्छा आप लोगों के लिए अवसर है, हम इसमें अच्छी तरह से इसको कर सकते हैं। इसी तरह से हम अगर आगे देखें तो हमारा जो नेटवर्क होता है वो एक साथ हो जाता है, हमारे समान विचारधारा के लोग
एक साथ मिलकर काम करते हैं और है ना, चाहे वो क्षेत्रीय स्तर पे हो चाहे वो वर्ल्ड वाइड हो, साधन मिल जाता है। क्या है, टिकट दिखा रही हूँ ना मैं, रुक जाए श्रद्धा जी, आपका मोबाइल अनम्यूट कर लें, श्रद्धा जी आपका अनम्यूट करें। स्पेशलिटी क्लब के प्रोग्राम का जो लक्ष्य क्या है, हमारे स्पेशलिटी प्रोग्राम जो चल रहा है लैंडस्केप इंटरनेशनल चलाया है, इसका लक्ष्य क्या है, हम इस पर भी थोड़ा विचार कर लें। हमारी एक बड़ी पुरानी कहावत है, मोर हैंड्स मोर सर्विस। अगर हमारे पास हाथ ज़्यादा आते हैं तो हमें ज़्यादा सर्विस हम कर पाएंगे। कैसे कर पाएंगे, हमारे मेंबर्स बढ़ रहे हैं, जब मेंबर बढ़ेंगे तो हम अच्छा काम कर सकेंगे, ज़्यादा काम कर सकेंगे, नए क्लबों को प्रोत्साहित करेंगे, नए क्लबों का विकास होगा और जब नए क्लब आएंगे तो हमारे संगठन को, हमारे ऑर्गेनाइजेशन को और अच्छा वो मिलेगा, संबल मिलेगा। ये हमारा जो स्पेशलिटी क्लब जो है उसका एक तरह से प्रोग्राम है जिसको हमें करना है, आगे बढ़ाना है। अब तक आपने देखा होगा जो भी स्पेशलिटी क्लब खुल रहे हैं, इधर जो भी नॉर्मल क्लब खुल रहे हैं उसमें 50% स्पेशलिटी क्लब हो रहे हैं, लेकिन हमारा प्रयास ये करना है कि ये 100% स्पेशलिटी क्लब खुले। तो वो कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है, थोड़ी सी जानकारी का अभाव है, बहुत से लोग अभी इसके बारे में जानते नहीं हैं। तो मैं अनुरोध करूंगा कि इस प्रोग्राम को जैसे भी एमडी लेवल पे हो रहा है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो, क्लब लेवल पे हो, रीजन इसको इसमें भाग लें, जोन भाग लें और इस कार्य को और आगे बढ़ाएं। अभी पूरे विश्व में अगर हम देखें तो हमने एरिया वाइज एक मैप बनाया हुआ है और ये 1 अक्टूबर को किस एरिया में कितने क्लब हैं उसका एक डिटेल दिया हुआ है। और आपको देख करके ज़्यादा आप को खुशी होगी, हम हर्षित होंगे कि हमारे इसामी एरिया में एट प्रेजेंट सबसे ज्यादा क्लब हैं, 3,505 क्लब। वी हैव गॉट 3,505 स्पेशलिटी क्लब इन इसामी कंपेयर टू अदर एरियाज। अदर एरियाज में तो आप देखेंगे कि आपको जो है ट्रिपल डिजिट में भी नहीं पहुंचे हैं वो लोग, वो 4 डिजिट में नहीं पहुंचे हैं, ट्रिपल डिजिट में तो हैं वो लोग, और हमारे यहाँ 3,505 स्पेशलिटी क्लब हैं। अच्छी बात है, बट हमको इसको और आगे ले जाना है। इसी तरह से हम आपके यहाँ बात करें, अगर आपके मल्टीपल की, तो आपके मल्टीपल में 3,233 में आज की डेट में 142 क्लब हैं जो स्पेशलिटी क्लब के रूप में रिपोर्ट किए हुए हैं, जो 17.81% है। तो हमें चाहिए कि ये हमारा जो 17.81% है ये और आगे जाए, और ऐसा कोई मुश्किल नहीं है, ये ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि नहीं जा पाएगा, आप सब लोग मिलेंगे और सबके अथक प्रयास से ये काम हो जाएगा। अब हम कैसे इस काम को करेंगे, इस मुहिम में हम कैसे शामिल होंगे, ये समझने वाली बात है, और कोई ऐसा ये रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही आसान है, हम कर रहे हैं, थोड़ा सा हमें और प्रयास करना है, उससे हम जो है इस मुहिम में शामिल हो सकते हैं। उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि जो हमारा ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे आप जाएं अगर, और इस वेबसाइट को पे स्टडी करें, खोल लें आप, देख लें lionsclubs.org/specialty/specialty clubs। इस वेबसाइट पे आप जाएंगे, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ हमारे पास समय कम है वरना हम एक एक स्टेप जाकर के बताते हैं आपको, बट ऐसा कोई मुश्किल नहीं, इसको आप स्नैपशॉट ले लें और अपने ज्वाइन कर सकते हैं। और मेरा एक और अनुरोध आप लोगों से है कि आप अपने दिनचर्या में ये शामिल कर लें कि 10 मिनट के लिए आपको लायंस क्लब इंटरनेशनल का वेबसाइट खोलना है। अगर इसको आप शामिल 24 घंटे में, सिर्फ 10 मिनट में मांग रहा हूँ, ओनली 10 मिनट्स, अगर 10 मिनट आप खोल लेते हैं, आप देखेंगे इतनी जानकारी हमको वहाँ मिलती है, इतनी सारी चीज़ें वहाँ अवेलेबल हैं, फिर धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट होने लगेगा और आप जो है चीज़ों को समझने लगेंगे। सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि हम उन चीज़ों को नहीं समझते हैं, इस वजह से हम कोई कार्य नहीं कर पाते हैं। तो स्पेशलिटी क्लब के लिए पहला है कि आप सब वेबसाइट पर जाएं और यहाँ देखें, वहाँ कुछ वीडियो लोड हैं, उन वीडियो को आप देखें, वो इंग्लिश में होंगे, किसी और लैंग्वेज में होंगे, बट लैंग्वेज इज नॉट ए प्रॉब्लम, आप देखेंगे आपको सब समझ में आएगा।
सिर्फ इतने अच्छे वीडियो हैं वो देखने के बाद आपका मन करेगा कि हम भी क्यों नहीं इस मुहिम में शामिल हो जाएं, या अब तक क्यों नहीं हुए हमें अफसोस होगा। तो ये चीज जो है बहुत ही आवश्यक है आप लोगों के लिए। अब कितने तरह के स्पेशलिटी क्लब बन सकते हैं, ये मैंने एग्जाम्पल दिया है, ये सब दिया हुआ कॉज स्पेसिफिक जो हमारे 5 कॉज हैं, डायबिटीज, विजन, हंगर, एनवायरमेंट, चाइल्डहुड कैंसर, इनका आप बना सकते हैं। उसके अलावा अदर्स कैटेगरी भी है जिसमें कल्चरल है, आपके लाइफ स्टेज में जैसे कोई आर्मी का है, कोई कहीं का है, बैंक का एम्प्लॉई है, रिटायर हो गया, सारे लोग एक साथ हैं। एकेडमिक है, किसी स्कूल के हैं लोग, प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं, इस तरह के लोग, प्रोफेशनल्स लोग हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, वकील हैं, डॉक्टर्स हैं, रिटायरी लोग हैं, उनका मिल, इस तरह से ग्रुप सब बन सकता है। स्पोर्ट्स में हैं, हॉबीज इनकी एक सी हैं, बहुत सी जगह मिलेंगे आपको। कैरम लोग खेलते हैं, देखें मेरे स्पेशलिटी क्लब। मॉर्निंग वॉकर्स हैं, देखें मेरे के स्पेशलिटी क्लब। हाइकर्स हैं, साइकिल से लोग साइकिलिंग करते हैं, हाइक करते हैं, देखें गो एंड ओपन स्पेशलिटी क्लब। ये एक लिस्ट है, बट ये यहीं ख़त्म नहीं होती है, ये एंडलेस है। आप तो आपके ऊपर आप कहाँ क्या कर लें, आप जो सोचेंगे, आप जहाँ दिमाग ले जाएंगे, आपको कुछ ना कुछ मिल जाएगा। ये एक टूल किट है, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा इसका आप स्नैपशॉट ले लें। सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हैं, ये हमने वेबसाइट से ही लिया है, जिसके मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप इस वेबसाइट पे जाएं और देखें, ये वहीं से लिया हुआ है। अब हमको स्पेशलिटी क्लब कोऑर्डिनेटर बनाना पड़ेगा, उसके लिए क्या हमें करना है, उसके लिए कुछ मापदंड होते हैं, उसको हमको फॉलो करना पड़ेगा। और एक डिस्ट्रिक्ट में 2 या 3 स्पेशलिटी क्लब कोऑर्डिनेटर आप बना सकते हैं। इनके कोऑर्डिनेटर्स के लिए जो है LCI पे जो हमारे न्यू क्लब डेवलपमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग है वो करना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा कोई गाइडिंग लाइन अगर है वो बन सकता है, न्यू क्लब ऑर्गेनाइजर है, किसी ने कभी क्लब खोला है वो भी बन सकता है, एक्सटेंशन अवार्ड अगर उसको मिला हुआ वो भी बन सकता है, बट ऑनलाइन कोर्स जो है वो बहुत ज़रूरी है। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि DG जो है इस एप्लीकेशन को फॉरवर्ड करते हैं आगे। इसमें 2 तरह के कोऑर्डिनेटर बन सकते हैं, एक 2 नया क्लब या 40 चार्टर मेंबर अगर आते हैं तो वो उस तरह के स्पेसिफिक क्लब कोऑर्डिनेटर बन सकते हैं। इसमें एक चीज़ मैं और बताऊं, लायंस क्लब इंटरनेशनल इसमें आपके एक्सपेंसेस को रिएम्बर्स भी करता है, वो सारा डिटेल आपको मिल जाएगा वेबसाइट पे। एक $1,000 जो है एक फिस्कल ईयर में अगर 2 क्लब वाले कोऑर्डिनेटर हैं उनके जो एक्सपेंसेज आ रहे हैं उसको रिएम्बर्स करेगा, या 3+ 3 से ज़्यादा क्लब या 100+ नए मेंबर आप बनाते हैं तो उसमें जो है आपका $2,000 का रिइंबर्समेंट है। तो हमारे फाइनेंशियल बेनिफिट भी है, खर्चे हम कर रहे हैं लेकिन इंटरनेशनल हमको रिइंबर्स भी कर रहा है। तो इस तरह से हम कोशिश करें कि कोऑर्डिनेटर्स बनाएं। 3+ और 100 मेंबर्स में अगर आप अपने कंस्टिट्यूशनल एरिया के बाहर कोई क्लब बनाते हैं तो उसका भी प्रोविजन है, वहाँ $4,000 का जो है आपको रिइंबर्समेंट है, बट इसका परमिशन आपको पहले लेना पड़ेगा। वो एक तो ये सारी चीज़ें आपको डिटेल वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, आप वहाँ से ले सकते हैं। ये 2 फॉर्म हैं, इनके नंबर हैं वो आपको वेबसाइट पे मिल जाते हैं, इनको हम भर करके और अपना फॉरवर्ड करा देते हैं और उसके साथ में हमारा ये अभी तक हमारे इंटरनेशनल में हमारे लायंस क्लब में सारी चीज़ें होती हैं। हम किसी को ऑफ़र करते हैं पोस्ट को, DG ऑफर बना देता है, मल्टीपल काउंसिल चेयरमैन पोस्ट ऑफर कर देता है, लेकिन यहाँ पे स्पेशलिटी क्लब कोऑर्डिनेटर का एप्लीकेशन फॉरवर्ड होता है और ये इंटरनेशनल उसको अप्रूव करता है। तो ये पहला ऐसा एक पद है जिसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ता है, सिलेक्शन होता है, फिर उसके बाद आपको ये पद मिलता है। बाकी तो आपका जो है इलेक्शन हो गया या किसी ने आपको बना दिया, आपको मानद रूप में दे दिया पद, लेकिन ये एक ऐसा पद है जो इस तरह से आपका मिलेगा। जो स्पेशलिटी क्लब कोऑर्डिनेटर होंगे उनको जो है डिस्ट्रिक्ट गवर्नर के साथ मिल करके और GAT की जो टीम है, जो स्ट्रक्चर हमारा है GMT GLT GST उसके साथ मिल करके इन टैंडम काम करना है। ये नहीं कि वो बन गया तो अलग काम करने लगे, ऐसा नहीं है। DG मीन्स डिस्ट्रिक्ट गवर्नर, GAT टीम, डिस्ट्रिक्ट गवर्नर, VDG1 VDG2 एंड GAT में जो और हमारे GLT GLT और GST हैं और LCIF, इनके साथ मिल करके ये काम करेंगे। अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि क्या हम जो है स्पेशलिटी क्लब अगर बना दिया तो क्या उसको बदल नहीं सकते हैं? बदल सकते हैं जब चाहे आप जो है, लेकिन 1 साल के बाद जो है आप उसको बदल सकते हैं। आप चाहते हैं हम नहीं काम करना है, आप नहीं, या हमने मान लिया डायबिटीज में चूज किया, इस वर्ष हम डायबिटीज पे काम कर रहे हैं और आने वाले समय में हम चाहते हैं कि हम जो है विजन पे काम करें,
एक साल पूरा हो जाता आप चेंज कर लीजिए। दूसरी एक अच्छी बात और है कि जो क्लब ऑलरेडी खुले हुए हैं चल रहे हैं वो अगर स्पेशलिटी क्लब में शामिल होना चाहते हैं तो वो आसानी से शामिल हो सकते हैं। आपके जो है माई एनसीआई पे प्रेसिडेंट सेक्रेटरी जब रिपोर्टिंग करते हैं उसी पे एक जगह कॉलम आएगा तो वहाँ पे जो है आप जाकर के उसको अपने क्लब को आप जो है कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं कि आप कौन से स्पेशलिटी क्लब में आना चाहते हैं। वो अभी तो समय इतना नहीं है हम आपको बता पाएं, मेरा नंबर मिल जाएगा आप लोगों को, आप मेरे से संपर्क कर लेंगे, आपके यहाँ शैलेश जी हैं वो आपको हेल्प करेंगे। इस तरह से आप जो है नए क्लब तो खोलिए ही खोलिए, पुराने क्लबों को भी स्पेशलिटी क्लब में आप चेंज करिए। तो ये एक प्रोविजन है, और नहीं अगर कर पा रहे हैं तो स्पेशलिटी क्लब को मेल कर देंगे तो जो आप चाहेंगे जिस विधा में चाहेंगे उसमें आपका क्लब जो है चेंज हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। एक चीज मैं और बताना चाहता हूं मेरे दोस्तों, आप सब लोगों को पता भी होगा, बहुत से लोगों को नहीं मालूम होगा, लायंस क्लब के मेंबर जब हम कहीं कोई एक्टिविटी करते हैं तो हम इंश्योर्ड होते हैं, हमारा इंश्योरेंस होता है। ये बात बहुत कम लोग जानते होंगे या जानते होंगे, हम उसको अप्लाई नहीं कर पाते हैं। वी ऑल आर इंश्योर्ड, तो लायबिलिटी इंश्योरेंस होता है हमारा, इस चीज़ का हमको लाभ उठाना चाहिए, जानना चाहिए। और ये देखिए अगर हमने एक आपको ब्रेकअप दिया है जो $43 हम जो पेमेंट करते हैं लायंस क्लब इंटरनेशनल को अपना एनुअल ड्यूज, इसमें आप देखेंगे कि जो है इंश्योरेंस के लिए $0.43 हम हर वर्ष पेमेंट करते हैं, और हमारा इंश्योरेंस होता है, इसका प्रीमियम पे कर रहे हैं हम खुद अपने पैसे से कर रहे हैं। तो हम चाहेंगे कि इस चीज़ को आप जानकारी दें, और स्पेशलिटी क्लब जो खुलते हैं उनके मेंबर भी इंश्योर्ड हैं लाइक नॉर्मल लायंस क्लब। ये हमारा यहाँ बताने का यही था कि आप थोड़ा सा इसको ख्याल रखें और इस चीज़ को बताएं लोगों को। उसकी कुछ फॉर्मेलिटीज होती हैं, अगर कोई कैजुअलिटी हो जाती है तो हमको इन्फॉर्म करना पड़ता है, वो वेबसाइट पर जाकर के सारी डिटेल आपको मिल जाएगी, अभी इतना समय नहीं है। बट वी मस्ट नो दैट वी ऑल आर इंश्योर्ड ड्यूरिंग एनी सर्विस एक्टिविटी, हम नॉर्मल इंश्योर्ड नहीं है बट सर्विस एक्टिविटी के दौरान हम इंश्योर्ड हैं। मैंने देखा कि साहब जो है आप सभी लोगों के साथ में इतनी देर से इंटरेक्शन कर रहा हूँ, स्पेशलिटी क्लब के बारे में हमने समझा, स्पेशलिटी क्लब क्या है वो मैंने आपको बताया, प्रोग्राम का हमारा गोल क्या है उसको भी मैंने आप लोगों को बताया, और कैसे हम इन्वॉल्व होंगे, स्पेशलिटी क्लब कैसे बना सकते हैं, हम कोऑर्डिनेटर कैसे बन सकते हैं उसके बारे में चर्चा की। समय की कमी है नहीं तो हम और डिटेल में जाते आपसे। मैं अपने पीआईडी लाइन नरेंद्र भंडारी जी को ग्रेटिट्यूड करता हूँ, हमारे लाइन तिलोक चंद बराड़िया जी मौजूद हैं, हमारे साथ भी रहे पुणे में, अभी मैं उनका कृतज्ञ हूँ। जयप्रकाश अग्रवाल जी का मैं कृतज्ञ हूँ, शैलेश अग्रवाल जी, महेंद्र सिंह चंडोक जो हमारे टेक्निकल एडवाइजर हैं, टेक्निकल कोऑर्डिनेटर हैं उनका भी, और जितने भी डिस्ट्रिक्ट गवर्नर आपके डिस्ट्रिक्ट में हैं मैं सभी का कृतज्ञ हूँ। और सबसे ज़्यादा मैं अपने मेंटर लाइन वर्गीस वैद्यन जी का हूँ, आई एम ग्रेटफुल टू यू सर, सो आई जस्ट यू सेव्ड मी लाइक दिस। नाउ वी कम टू क्वेश्चन आंसर। थैंक यू सर, आपने बहुत अच्छे सुंदर आंसर किए, अब क्वेश्चन आंसर के शैलेश क्वेश्चन आंसर करा लें। जी सर, यस सर, किसी को अगर कोई क्वेश्चन पूछना हो तो अभी अनम्यूट करके पूछ सकता है या चैट बॉक्स में लिख सकता है। मेरा एक क्वेश्चन था। हाँ हाँ धारीवाल जी, आपकी आवाज थोड़ी कट रही, थोड़ा पास लाके बोले मोबाइल को। पहले जी मेरा एक क्वेश्चन था सर, से यदि स्पेसिफिक क्लब हम बनाते हैं तो मान लीजिए हम फॉरेन में हमारे मित्र रह रहे हैं, 10 फैमिली हैं, तो उनको अपन क्लब के रूप में कर सकते हैं क्या, उनका एक अलग क्लब बना के वो कर सकते हैं क्या विदेश में रहकर। एक तो दूसरा सर, एक सवाल सुन लिया सर, क्वेश्चन और है सर इसी से रिलेटेड, यदि हम जो कोऑर्डिनेटर बनाते हैं सर तो कोऑर्डिनेटर कितने बनाए जा सकते हैं, स्पेसिफिक कोऑर्डिनेटर कितने बनाए जा सकते हैं, और इसकी जो राशि आएगी डॉलर में वो क्या डिस्ट्रिक्ट के खाते में आएगी या कोऑर्डिनेटर के रिएम्बर्स होगी। देखिए आपने 3 सवाल किए हैं, पहला सवाल तो ये है कि अगर आपके 20 मेंबर कहीं बाहर में हैं आप क्लब बना सकते हैं, क्लब बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आपका क्लब यहाँ इंडिया में स्पॉन्सर करेगा, उसके लिए एक परमिशन लेना पड़ता है, तो वो परमिशन के लिए आप हम वेबसाइट पे सारा डिटेल दिया हुआ, एक फॉर्म भरा जाता है वो परमिशन ले लेंगे आप बना सकते हैं। दूसरा आपके कितने हम बना सकते हैं कोऑर्डिनेटर, तो ये आपके ऊपर है आप कितने, क्योंकि आपको जो जो कोऑर्डिनेटर का जो फॉर्म होता है उसके साथ में हमें प्लान भी देना पड़ता है,
ऐसा नहीं है कि हमने कोऑर्डिनेटर आज बना दिया और वो बाद में फिर वो सोचे कि हम बाद में अपना क्लब बनाएंगे। हमें उस क्लब का डिटेल देना पड़ेगा कि ये क्लब का टेंटेटिव नाम, नाम तो भी डिसाइड नहीं है फिर भी एक तरह से किस जगह पे बनेगा, कितने मेंबर होंगे, तो ये प्लान के साथ में हम एप्लीकेशन भेजते हैं तब वो अप्रूव करते हैं। तो आप दो या तीन, एडवाइजेबल यही है कि आप दो तीन बना लें और अगर जरूरत पड़े तो और भी बना सकते हैं, कोई उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है। फॉर्म आपका जाएगा वहां पर, एप्लीकेशन जाएगी और वो हो जाएगा। तीसरा जो आपका सवाल था कि सर जो रिइंबर्समेंट है वो किसके पास आएगा, तो वो रिइंबर्समेंट कोऑर्डिनेटर के अकाउंट में आएगा। वो रिइंबर्समेंट जो है कोई कोऑर्डिनेटर जो काम कर रहा है उसको रिइंबर्समेंट होता है, तो वो उसके अकाउंट में आएगा। दीपी सिंह साहब ने हैंड रेज किया है, दीपी सिंह साहब को अनम्यूट कर दें, वो कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। तो अनम्यूट है सर, अपने आप सेल्फ अनम्यूट कर सकते हैं। सर नमस्कार सर। नमस्कार जी। सर क्या जो स्पेशलिटी क्लब बनेंगे उनमें मेंबर्स 20 रहेंगे या कम भी रह सकते हैं? नहीं, 20 मेंबर रहेंगे सर। अच्छा, मिनिमम 20 जो, जैसे जैसे नॉर्मल क्लब खुलता है ऐसे ही खुलेगा वो। अच्छा, वो भी वैसे रहे, वैसे ही रहेगा। लेकिन आप अगर मेंबर कम है, जैसे मैंने कहा आपसे कि अभी आपने प्रेजेंटेशन, हां तो ब्रांच क्लब बना सकते, ब्रांच क्लब आप खोल लीजिए। ब्रांच क्लब कई खोल सकते हैं आप, जरूरी नहीं कि एक ही क्लब खोले। आपका 20 मेंबर का एक क्लब एक जगह मान लिया रायपुर में है और आप चाहते हैं कि और कहीं इंटीरियर में खोलना, तो आप वहां पे आप कम कम मेंबर का ब्रांच क्लब खोल लीजिए, कहीं और खोल लीजिए। मतलब एक क्लब में 4-5 ब्रांच भी खुल जाए कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा जी, वेरी गुड, थैंक यू सर। एनी अदर क्वेश्चन शैलेश जी? सिंह साहब नमस्कार। सिंह साहब गुड इवनिंग, विशेष वर्मा हियर। सिंह साहब, ओल्ड पुराने क्लब्स को भी हम लोग स्पेशलिटी क्लब में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो ये कैसे हो सकता है सर? ये सर जो आपके प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी माई एलसीआई पे रिपोर्टिंग करते हैं, जब माई एलसीआई पे जाएंगे वहां पे एक जगह आता है कि स्पेशलिटी क्लब में आप उसमें आपको टिक करना होता है चूज करके, तो वहां से आप अपना इसको चेंज कर सकते हैं, स्पेशलिटी क्लब में कन्वर्ट कर लेंगे, फिर उस लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा। और मतलब ऑलरेडी आप स्पेशलिटी क्लब है उसमें से चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं, या आप नहीं बनना रहना चाहते, एक साल हो गया आपके, आप चाहते नहीं हम नहीं रहेंगे, आप अपने को आप स्पेशलिटी क्लब से बाहर भी निकाल सकते हैं माई एल सी आई के थ्रू। अगर कोई दिक्कत होती है तो स्पेशलिटी क्लब को आप मेल कर दीजिए प्रेसिडेंट कि हम किस उसमें प्रोविजन में हम बनना चाहते हैं, डायबिटीज में या विजन में, जिसमें भी वो हो, या कोई अदर कॉजेज में हो, तो वहाँ पे उनको वो वहाँ से बना देते हैं। दोनों है, बट वो माई एल सी आई से आसानी से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सर। और शैलेश जी? सर एक क्वेश्चन है अनिल श्रीवास्तव जी का, कैन स्पेशलिटी क्लब कैन बी कन्वर्टेड इनटू नॉर्मल क्लब? तो इनका जवाब आपने दे ही दिया कि यस, जी सर, जी सर, हम कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर कोई स्पेशलिटी क्लब बना है आज, तो उसे हम नॉर्मल क्लब में कन्वर्ट कर सकते हैं। पूरे एक साल काम करना पड़ेगा सर।